तो दोस्तों हम लोग का पास आ गया हीरो ग्लैमर, ठीक है ना। इसमें जैसा स्टार करते थे टिंग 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 साउंड हुआ था, देखिए काइनेटिक न्यू डाल दिया, काइनेटिक, ठीक है ना। दोनों बेरिंग नया, ये बेरिंग भी नया और जो नेट वाला बेरिंग है देखिए, ये हो गया पुराना वाला और ये वाला नया वाला। इसमें अभी ठुकना पड़ेगा तो हम लोग इसमें ठुक देंगे, ठीक है ना। और फिनियम हम सब सेट कर ले, वॉश किया, इधर भी वॉश किया भाई। और भाल्व भी जो है, भाल्व भी हम लोग न्यू डाल दिए जिन्होंने, ठीक है ना। और इधर टाइमिंग चेन भी लगा देंगे। और जो क्लास का जो काम है बिल्कुल करीब 6 महीना पहले हम लोग नया डाले थे, ठीक है ना। क्लास बिल्कुल सही है, पुराना वाला रहेगा। और इधर हो गया हम लोग का ये पिस्टन, ठीक है ना। हीरो कंपनी का जिन्होंने 50 नंबर का पिस्टन है। यहाँ पे हम लोग सिलेंडर भी बोरिंग करके दिए, ठीक है ना। ये 50 का पिस्टन लगाएंगे। और अभी करीब 7:30 हो गया, करीब तैयार होते थे दोस्तों 9 बज जाएगा। इधर पूरा खुला है, ठीक है ना। तो सारा जो पार्ट्स है इधर है, सब फिट करेंगे। और गाड़ी है ये ग्लैमर, ठीक है ना। तो बाहर में मेरा आदमी काम में लग गया। तो दोस्तों प्रोडक्ट हम लोग ये फिट कर लेते हैं। तो दोस्तों वीडियो मिस नहीं कीजिएगा, ठीक है ना। अभी काम भी बाहर में भी काम है थोड़ा बहुत, और इसको प्रोडक्ट हम लोग को तैयार करना पड़ेगा। स्टार्ट करके फिर हम लोग देखेंगे इसका साउंड कैसा है, टोटल में कितना खर्चा हुआ। तो दोस्तों फटाफट से इसको फिट करते हैं और वीडियो मिस नहीं कीजिएगा, ठीक है ना। ये हो गया गियर पिनियम, ठीक है ना। अभी क्या करेंगे हम लोग, ये नया वाला जाले वाला बेरिंग यहाँ पे ठुकते हैं, ठीक। और ये हो गया पुराना वाला। जब केरंग का काम हो गया दोस्त, केरंग का काम हो गया तो दोनों बेरिंग नया डालना सही है। जैसा इंजन बार बार नहीं खोल सकते दोस्त, अगर पिस्टन खराब होगा तो 1 घंटा का मामला है, तुरंत खोल दो, फिटिंग कर दो, कोई दिक्कत नहीं। केरंग मतलब दिन भर का मामला है, तो इसलिए ये काम सही सही करना पड़ेगा। पूरा जितना कीट आता है केरंग का टोटल लगा दे, कनेक्टिंग नया डाल दे और बेरिंग भी नया डाल दे दोनों, ठीक है ना। करीब 500-600 का 2 बेरिंग का आता है। तो फटाफट से हम लोग इसको फिट करते हैं। तो दोस्तों केरंग नया डाल दिया हम लोग, ठीक है ना। मतलब काइनेटिक नया, दोनों बेरिंग नया। इधर हम लोग साफ सफाई कर दे, पेट्रोल से वॉश कर दे पल्ला को, ठीक है ना। और इधर भी देखिए अच्छा साफ करके यहाँ पे रेसिमन डाल देंगे। पैकिंग नहीं लेंगे, सुपर ग्लैमर सेम ही है दोस्त, बॉक्सर में भी नहीं लगाते। अच्छा साफ करके रेसिमन डाल देते हैं। ये सब गियर फिनियम वॉश हो गया, काइनेटिक नया डाल दे, दोनों बेरिंग नया हो गया। देखिए नेट बोला बेरिंग भी नया डाल दे। का इंजन का मामला दोस्त बार बार नहीं खुल सकते ना, एक बार में कर दे हो जाएगा। अभी बहुत आदमी लगेगा कितना दिन चलेगा भाई। अगर मोबाइल नहीं रखेगा इंजन में तो 6 महीना में ख़त्म। अगर मोबाइल टाइम टू टाइम चेंज होगा 2000, 2500, 3000 में, 2000 मान चले सही रहेगा। तो नहीं भी चलेगा तो 3 साल चलेगा। एक कनेक्टिंग नहीं भी चलेगा तो 3 साल हो सकता। मोबाइल है नहीं इंजन में तो आपका केरंग सीज हो सकता है। सीज हो सकता है क्या, सीज होगा, पिस्टन भी जाएगा। पिस्टन का कोई भरोसा नहीं, वो तो 30,000, 40,000, 20,000 में ख़त्म हो जाता है, ठीक है ना। तो इधर हम लोग रिंग उंग सब डाल दे, ठीक है ना। अभी थोड़ा टाइम भी लग जाएगा, करीब दोस्त 9 बजे तक ये गाड़ी हो जाएगा तैयार, ठीक है ना। 1 घंटा लगेगा, पक्का 1 घंटा लगेगा। का अभी दूसरा काम में हम लोग हाथ भी नहीं लगेंगे, सिर्फ इंजन नहीं काम करेंगे, ठीक है ना। का अगर फुल वीडियो बनाएंगे दोस्त तो टाइम लग जाएगा, ठीक है ना। आदमी भी कम है तो फटाफट से हम लोग 3 आदमी हैं, 1 घंटा में ये गाड़ी कर देंगे स्टार्ट। तो दोस्तों वीडियो मिस नहीं कीजिएगा, हम छोटा छोटा वीडियो बनाएंगे, ठीक है ना। पार्ट 1, पार्ट 2, पार्ट 3 ऐसे हम डालेंगे। बड़ा बनाने जाएंगे तो टाइम बहुत लग जाएगा। टाइमिंग चेन भी नहीं लगेगा। करीब हम एक आइडिया दे 5000 में एक गाड़ी कंप्लीट कर देंगे और इसका इंजन का साउंड भी डांस हो जाएगा। রাত 9 বাজে বসে রনি তো বন্ধুরা আমাদের কাছে আছে হিরো গ্ল্যামারের ফুল ইঞ্জিন। এই যে বুশ দুইটা বসাইলাম, চলো হাউজিং বসাও।
আমরা এটাকে ফিটিং করবো, 1 ঘন্টা লাগবে এটাকে পুরো ফিটিং করে স্টার্ট করতে। এই যে আমাদের কাছে খোলা এর ইঞ্জিন, ঠিক আছে, অনেক পার্টস মতো লাগবে, পিস্টন, ক্যারাং, অনেক জিনিস নতুন লাগাবো, ঠিক আছে। আর ভিডিও যদি নতুন হয়ে থাকেন তো ভিডিওটাকে সাবস্ক্রাইব করে মানে চ্যানেলটাকে, ঠিক আছে, কেন পার ডে 1-2টা ভিডিও আপলোড হয় ইউটিউবে। তো বন্ধুরা আমরা এখন ক্লাসের স্প্রিং ফাঁসাই দিচ্ছি, ঠিক আছে। কয়টা দেখো, 2, 4, 6টা স্প্রিং ফাঁসায়। চলো, হ্যাঁ দাও, এটাই স্প্রিং ফাঁসায় ক্লাসের সেন্টারটা লাগাই দেয়। বেরিং থাকে, বেরিংয়ে প্রেশার দেয়, যখন প্রেশার পরে ক্লাস থেকে ক্লাসের ঠিসিটা প্রেশার দেয় তখনই ক্লাস কাজ করে, মানে ক্লাস হলে ফ্রি হয়ে যায়, তখন আর কি নিউট্রাল টাইপের হয়ে যায়। এটা ফিটিং করার পরে আমরা ওই ক্লাসের ওয়েটটা লাগাবো, ওয়েটটা লাগাই ক্লাচ চেম্বারটা ফটাফট আমরা সেটিং করে দিই, ঠিক আছে। বন্ধুরা আমরা একটু কাইটে বানাচ্ছি ভিডিও, কেন রাত হয়ে গেছে, গাড়িটা আবার স্টার্ট করতে হবে, তো আমরা ফटाफट से वेट लगाई दिच्छी। दोस्तों इसका अभी क्लास चेम्बर का पैकिंग लग चुका है। इधर हम लोग पेट्रोल वॉश करते हैं, पेट्रोल भी थोड़ा बहुत बिल्कुल क्लियर है। इधर हम लोग क्लास हाउसिंग वेट हर चीज़ कंप्लीट कर दे। फंसाना है, चलो फंसा दो। तो मेरा आदमी अभी फंसा रहा है, ठीक है ना, कंप्लीट। अभी प्यार से फंसा, कोई हड़बड़ी नहीं है। तो दोस्तों हम लोग को 9 बजे तक ये स्टार्ट करना है, ठीक है ना, कोई काम नहीं है। और काम अभी आएगा तो पकड़ेंगे नहीं इसको, हम लोग को स्टार्ट करना ही पड़ेगा। हीरो ग्लैमर का फुल इंजन खुला हुआ है, ठीक है ना। यहाँ पे है पिस्टन दोस्तों, हीरो कंपनी का जेन्युइन पिस्टन। यहाँ पे हम रिंग डाल दें, ठीक है ना, ये बोलो बोरिंग किया हुआ है। चलो नाट सब लगाओ। ये मेरा हाथ में सिलेंडर है, हर चीज़ तैयार है दोस्तों। चैनल पे अगर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो हम लोग फटाफट से फंसा लेते हैं इसको, ठीक है ना। अभी मैग्नेट का काम भी बाकी है। तो दोस्तों फुल वीडियो हम लोग नहीं देखा पाए, थोड़ा करके बनाते हैं, ठीक है ना, टोटल कंप्लीट करा देंगे, ठीक है ना। तो फटाफट से हम लोग चेक कर लेते हैं। थोड़ा सा ठुका, हम देखते हैं, अभी रुको दोस्तों। अभी हम लोग टाइमिंग चेन का साइड फंसा रहा है, मैग्नेट फंसाएंगे, ठीक है ना। जो भी थोड़ा बहुत कचरा है हम लोग वॉश करके लगा रहा है। फंसाओ, कोई हड़बड़ी नहीं, फंसाओ। मेरा 2 आदमी लग गया टाइमिंग चेन फंसा में। अगर उन लोग से नहीं होगा तो हमको हाथ लगाना पड़ेगा, ठीक है ना। ये फंसने के बाद 8 नंबर बोल हम लगाएंगे। तो इधर रख दिया। तो दोस्तों अभी लगभग देखिए क्लास सेट पूरा फिट हो चुका है, हेड फिट हो चुका है, रिंग पिस्टन भी फिट हो चुका है। सिर्फ इस साइड फिट करने का बाद फटाफट से पिस्टन रिंग तो डाला हुआ है ना, सिर्फ सिलेंडर फिट करना है, हेड फिट करना, फिर तुरंत चेजिस में हम लोग उठा के गाड़ी को करेंगे स्टार्ट। तो टाइमिंग चेन फंस गया ना, चलो इसका प्लेट किधर गया, इसको लगाना पड़ेगा। तो फटाफट से हम भी हाथ लग। तो दोस्तों अभी हम लोग क्या करेंगे, मैग्नेट फंसाएंगे, ठीक है ना। इसमें पेट्रोल से वॉश कर दे, बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे एक लॉक लगा हुआ, इधर भी गार्ड बना हुआ, इसे हम लोग फंसाएंगे, ठीक है ना। तो भाई अभी फंसाएंगे हम लोग मैग्नेट, ठीक है ना। तो दोस्तों अब धीरे धीरे हम फंसा लेते हैं। का एक हाथ में मेरा कैमरा है इसलिए दिक्कत हो रहा है। चलो दोनों हाथ से हम पहले फंसा लेते हैं इसको। तो दोस्तों बिल्कुल फंस चुका है ना, देखो फंस गया ना। तो अभी क्या करेंगे, ये एक वॉशर डालते हैं। कितना नंबर नाट है, छोटू है 17 ना। तो दोस्तों फटाफट से नाट को फंसा लेते हैं। अभी हम लोग फिर दिमाग लगा के इसको टाइट कर लेते हैं, ठीक है ना। 17 नंबर नाट को टाइट करते हैं। फिर मैग्नेट कवर दो, इधर कोयल फिलेट हो दो, इधर अच्छा से पकड़ो। तो दोस्तों ओ इसका पैकिंग बिल्कुल से टूटा उटा नहीं है ना, रेसी बन से हम लोग फिट कर देंगे, ठीक है ना। ये जो पिन है हमें सेल्फ का हम लोग यहाँ पे फंसाएंगे, तब जाके फिट करेंगे, ठीक है ना। तो दोस्तों चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो दोस्तों हम लोग मैग्नेट का 17 नंबर नाट को टाइट कर दे। कैसे, ये पुलर से क्लास का पुलर यहाँ पे थोड़ा हाथ हटाओ, यहाँ पे फंसाए। तो दोस्तों तरीका जानना पड़ेगा। ऐसे अचानक फंसाने का बाद क्या करेंगे, थोड़ा ज़्यादा प्रेशर देंगे तो ये साफ टेढ़ा हो जाएगा। तो दिमाग लगा के काम करना पड़ेगा। इधर टाइट हो गया भाई, कंप्लीट मेरा हाथ में आ गया। चलो थोड़ा साइड हो जाओ, कुछ दिखाई नहीं देता है। तो हम लोग अभी इसमें ये करो, चलो इसमें रेसी बन लगाओ और फटाफट से हम लोग फंसाते हैं। इसमें जो सेल्फ का पिन है इसमें हम सेटिंग कर लेते हैं इसको, ठीक है ना। तो दोस्त अभी क्या करेंगे, इसमें हम लोग फटाफट से रेसीवर मारते। चलो रेसीवर लगाओ। तो इधर मैग्नेट का काम कंप्लीट, हम लोग टाइमिंग जो नया डाल दिए, ठीक है ना। अभी पिस्टन भी तैयार है, हम लोग फटाफट से हम लोग फ्रेंड सब फंसा के वो लोग पिस्टन फटाफट से फिट कर देते हैं। ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, तो फटाफट से हम लोग फंसा लेते हैं, ठीक है ना। तो दोस्तों चैनल पे अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और ठीक है, यहाँ पे हम लोग सिलेंडर भी बोरिंग किया हुआ है, 50 का पिस्टन लगाएंगे। पहले एक बार बोरिंग किया हुआ था 50 का, भी 50 का लगाएंगे। तो दोस्तों इधर हम लोग रेसी बन डाल दे, आज फटाफट से हम लोग
मैग्नेट साइड फंसा लेते, ठीक है ना। ये मैग्नेट टाइट भी हो गया कंप्लीट। क्या अभी हम लोग 3 आदमी हैं, अगर ऐसे ही करेंगे तो हो जाएगा। अभी बाहर में काम भी नहीं, रात भी काफी हो गया, तो फटाफट से हम लोग फिट कर लेते इसको, ठीक है ना। देखिए ये एक बूस इधर एक बूस इधर, तो फटाफट से हम लोग फंसा लेते इसको। और सेल का पिना यहीं पे हम लोग फंसा दिए। थोड़ा सा देखा इधर से क्लियर। हाँ, हम नया वाला टाइमिंग चेन भी फंसा दिए और हम लोग का पास हेड भी क्लियर है, जिनोइन भाल्व डाल दे, ठीक है ना। तो दोस्तों काइनेटिंग नया लग जाए, काइनेटिंग नया, काइनेटिंग का बेरिंग नया, सब जिनोइन डाल दे दोस्त। और फटाफट से हम लोग फिट कर लेते इसको। और करीब एक टारगेट लिए 5000 से 5300 का आसपास बिल होगा, ठीक है ना। तो फटाफट से हम लोग फंसा लेते इसको। चलो नाट सब दो। तो दोस्तों ये सब 8 नंबर नाट सब फंसा लेते हैं। छोटा वाला है ना, 1 मिनट देखने दो। हाँ यही लगेगा, लेकिन ये अगर बड़ा लाएंगे तो क्रैक हो जाएगा, ठीक है ना। तो फटाफट से हम लोग फंसा लेते। तो दोस्तों मेरा आदमी लग गया, ठीक है ना। एक टीम मेरा पास दिया, हम भी करते धीरे धीरे टाइट इसको। तो लगभग मैग्नेट सर का काम कंप्लीट। अभी हम लोग क्या करेंगे, बोलक पिस्टन फंसाएंगे इसमें, ठीक है ना। पहले पिस्टन फंसाएंगे, तब फिर सिलेंडर फंसाएंगे, सिलेंडर मतलब बोलक, फिर हेड फंसाएंगे, फिर कंप्लीट करके फिर इसमें चेजिस में फंसा के स्टार्ट करेंगे, ठीक है ना। तो दोस्तों देखिए रात भी काफ़ी होगा, अभी गाड़ी चल रहा है हाईवे में। तो फटाफट से हम लोग फंसाते, एकदम क्लियर दिखाई देगा दोस्त, देखिए ठीक। तो फटाफट से एक बंदा पकड़ा हुआ है इंजन इधर से, एक बंदा टाइट कर रहा है, हम एक बंदा, मेरा हाथ में है कैमरा। तो फटाफट से इसका काम तैयार कर लेते। दोस्तों हम लोग का इधर इंजन पूरा फिटिंग हो चुका है, फुल इंजन रिपेयर। जैसे इंजन चलाते ना स्टार्ट करते, हल्का सा टिंग टिंग आ रहा था आवाज़, जैसे गियर लगा के हम लोग चलाते 50 में टंग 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 आवाज आता। तो इसमें क्या था, पिस्टन भी लूज हो गया था, सीज ने लूज हो गया था। पिस्टन से था 50% और दोस्त काइनेटिंग से था 50%, 100%, ठीक है ना। तो अभी क्या हो गया, काइनेटिंग हम लोग नया डाल दिए, दोनों बेरिंग ओरिजिनल डाल दिए, पिस्टन जिन्होंने डाल दिए। हम लोग सोचे फर्स्ट टाइम खुले, ध्यान भी नहीं दिए दोस्त। हम सोचे शायद 25 का लगेंगे, हो जाएगा स्टैंडर्ड। आप देखते हैं लेज में हम 25 का ले ले, बोले किशन भाई 25 क्या हुआ है। तो देखे हम लोग बाद में अब देखे तो 25 का लगवा है। तो 50 अभी हम लोग डाले 50 का पिस्टन। अब दोस्तों यहाँ पे भाल्व भी फिटिंग हो चुका है, मतलब भाल्व हेड का काम कंप्लीट, जिन्होंने भाल्व डाल दे 404 रुपये अभी लिस्ट है इसका MRP, ठीक है ना। और इधर हम लोग का जो बोलोक है, मतलब सिलेंडर बोरिंग के 50 का बिल्कुल चलेगा, क्या बोरिंग अच्छा किया चलेगा ही, ठीक है ना। मेन हो गया बोरिंग दोस्त। अब 10,000 का सामान लगा दे, कोई दिक्कत नहीं है दोस्त। बोरिंग अगर आपका सही नहीं होगा तो धुआं मारना है पक्का, ये हफ्ता दिन में 3 महीना में 6 महीना में मारना है। सामान अगर ओरिजिनल, पिस्टनिंग ओरिजिनल हो गया, सेटिंग सही से हो गया, बोरिंग चाहिए, मेन हो गया बोरिंग। बोरिंग अगर सही हो गया तो पिस्टन डाल दीजिए, चलना है साल भर, नहीं भी चलेगा तो साल भर। अब चलाइए 30,000 40,000 किलोमीटर का। अभी सामान भी थोड़ा सा पहले से कमज़ोर हो गया मेरा आदमी, देखिए बोलो पिंग भी डाल दिया, चलो लगाओ। और अभी हम लोग फटाफट से क्या करेंगे, पिस्टन में ऑयल भी डाल दे, और हम कंप्रेसर रिंग, एक साइलेंसर, एक कार्बोरेटर, ठीक है ना। और जो ये ऑयल रिंग, ये स्टेट में ऐसे देते हैं। अगर ऐसे भी हो सकता है 4 स्टेट में 4 रिंग डाल दो, वो भी चलेगा। पहले हम देते थे 2014, 15, 12 में ऐसे देते थे, 3-4 साल, वो भी सही है। तब मेरे को यही तरीका सही लगा, और गाड़ी का पिकअप भी सही लगता है, इसलिए इसे देते हैं कार्बोरेटर साइलेंसर। मतलब 10 मैकेनिक का काम अलग अलग होगा, एक जैसा नहीं होगा, ठीक है ना। तो फटाफट से हम लोग फंसाते, इधर का काम हो गया ना, तो फंसाओ सिलेंडर, फंसाओ, कोई दिक्कत नहीं, तो सिलेंडर फंसाओ। तो अभी हम लोग सिलेंडर क्या ढूंढ रहा हूँ, तो थोड़ा सा यहाँ पे कचरा दिखाई था, इसलिए मेरा आदमी लग गया। इधर है टेरे, थोड़ा बहुत पार्ट्स है, ठीक है ना। देखे केरंग का नेट बेरिंग भी हम लोग चेंज कर दिए। तो दोस्त, तो एक साइड का दाम है 180-90 हो, मान चलो 200, और इसका दाम है करीब 350 का, 350 या 400, 380-70 ऐसा ही था, 400 के आसपास ही बेरिंग का कीमत है, ठीक है ना। इसका अंदर एक रोलर रहता है दोस्त, ये भी हम लोग बदल दिए। का इंजन बार बार खुला नहीं सकते, ठीक है ना। अंदर का मामला अभी 3 साल के लिए हो गया फिक्स। अगर आप इंजन में मोबाइल टाइम टू टाइम चेंज नहीं कीजिएगा तो भाई 6 महीना साल भर में खत्म इंजन। मोबाइल गाड़ी चला ले पर डे का 200-250 किलोमीटर, एक महीना में चल गया 6,000 किलोमीटर। अब भाई 1 महीना हुआ इंजन बनने का, चला नहीं तो 6 महीना, 6-7 हज़ार किलोमीटर चलेगा, मोबाइल सूख जाएगा, इंजन हो जाएगा सीज, आपको फिर से दोबारा केरंग टेरंग सब रिपेयर करना पड़ेगा। तो आपका 6-7 हज़ार फिर से चूना लग जाएगा। इसलिए मोबाइल आपको सही टाइम में बदलना जरूरी है। 2,000-2,500 सही है। अगर नया गाड़ी है सील पैक गाड़ी तो 3,000-4,000 चला लो, दिक्कत नहीं है। मगर गाड़ी जैसा 30,000-40,000 किलोमीटर हो गया
तो 2000 से 2500 बिल्कुल सही है। मेरा 2 आदमी लग गया इधर रेसिबन लगाने के लिए, ठीक है ना। तो दोस्त हम बिना रेसिबन का काम नहीं करते। आज इंजन बना दे, 1 महीना 2 महीना बाद क्या होगा, लीकेज, वैसा काम नहीं करते, बिल्कुल काम एक बार में सही। चलो फंसाओ यार, क्या टाइम यहाँ बर्बाद करते हो, फंसाओ इधर रहेगा। हाँ ऐसे ऐसे फंसाओ। तो मेरा आदमी लग गया, हर चीज़ तैयार है, मेरा आदमी अभी फंसा लेगा। जरूरत पड़ेगा तो हम भी थोड़ा सा हाथ लगाएंगे। अभी हम लोग 3 आदमी यहीं पे दिखाई देगा कैमरा में, ठीक है ना। तो हम लोग फटाफट से अभी इसको फिट कर लेते हैं। हाँ, और वीडियो फुल दिखेगा, मिस नहीं कीजिएगा। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, हेड फंसाएंगे, ठीक है ना। देखिए इधर हर चीज़ तैयार है, मेरा बंदा फंसा रहा है अभी, ठीक है ना। और दोस्तों हम इधर है, ठीक है ना। तो देखिए मेरा आदमी फंसा है, तो हम लोग दोनों आदमी मिलकर फंसा, एक आदमी बाहर गया अभी। तो दोस्तों फटाफट से हम लोग वह साथ डाल के 12 नंबर नट को टाइट कर लेते हैं, फिर हम लोग फंसाएंगे इसका टाइमिंग। तो दोस्तों चैनल पे अगर नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। भाई हम लोग छोटा छोटा वीडियो बनाते हैं, 2 मिनट 4 मिनट का, ठीक है ना। आदमी कम है, थोड़ा बहुत बाहर में भी काम आता है, करना पड़ता है, चेन टाइट, ब्रेक टाइट, हवा टाइट, पंचर, वो भी करना होता है, इसलिए लेट हो गया। हम लोग सोचिए 9 बजे तक स्टार्ट कर देंगे दोस्त। 9 बजे तक स्टार्ट नहीं होगा, 10 बज जाएगा या 9:30 बज जाएगा। तो दोस्तों हीरो सुपर का इंजन फुल फिटिंग हो गया, फुल सर्विस रिपेयर हो गया, ठीक है ना। टाइमिंग में मिला दे, देखिए यहाँ पे पॉइंट, यहाँ पे पॉइंट, इधर टी आ गया, हर चीज़ तैयार है। हम लोग लाइट से मिला ले अच्छा से, कोई दिक्कत नहीं। मेरा आदमी अभी क्या करेगा, रेसिवर लगेगा, फिट करेंगे और इसको करेंगे स्टार्ट। ये हो गया हम लोग का गाड़ी का चेजिस, ठीक है ना। थोड़ा आगे करेंगे और इसमें फिट करेंगे, स्टार्ट करेंगे। मेरे पास गाड़ी नहीं है, मेरा गाड़ी वही आदमी ले गया। तो रात भी काफ़ी हो गया, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा दोस्त। देखिए हम टाइम भी देखे थे, 9 बज गया। अरे भाई दिखाओ सही से, देखो सही से 9 बज चुका है, ठीक है ना। अब इधर हम लोग का फिट हो गया। तो दोस्तों चैनल पे अगर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। का इस चैनल में पर डे का 1-2 वीडियो आते रहेगा, ठीक है ना। कभी अगर मजबूरी में फंस गया तो नहीं आएगा, नहीं तो 2-3-4 आएगा। तो दोस्त ये वीडियो जो बनाए हम लोग की गाड़ी का, हीरो ग्लैमर का इंजन का बारे में, तो 3-4-5 वीडियो हो गया, छोटा छोटा वीडियो बनाए। तो फुल वीडियो देखो। एक बंदा ने तो कमेंट कर दिया, क्या भाई छोटा छोटा वीडियो, भाई बड़ा नहीं बना पाएंगे, बड़ा 1 घंटा का बनाएंगे, आप देखेगा नहीं ना, देखेगा छोटा बनाएंगे। इसलिए बोलते हैं वीडियो मिस नहीं कीजिएगा, हर एक वीडियो देखिए, हर कौन चीज़ लगा, क्या खर्चा, क्या साउंड, हर चीज़ बताएंगे, वीडियो मिस नहीं कीजिएगा। तो अभी फटाफट से हम लोग ये करके स्टार्ट करते हैं इसको। इंजन ऑयल डालेंगे कैस्ट्रोल, तो चेजिस में उठाएंगे तभी डालेंगे कैस्ट्रोल इंजन ऑयल। दोस्तों अभी हम लोग ये इंजन उठाएंगे, ठीक है ना। तो फटाफट देखे इंजन हम लोग का तैयार है, इधर हर चीज़ तैयार कर रहे हैं ताकि फटाफट से हम लोग उठा पाए, ठीक है ना। तो थोड़ा सा यहाँ पे कपड़ा मार लेंगे हम लोग, कपड़ा मार के सब हथियार जो रेडी कर लेते हैं। यहाँ पे चीज़ में थोड़ा कपड़ा मार लेंगे। इधर हम लोग का इंजन है तैयार, तो फटाफट से हम लोग चीज़ में फंसाएंगे अभी। वही दिखते क्या, हाँ वही दिखते क्या। तो मेरा आदमी लग गया, ठीक है ना। अभी हम लोग इंजन को फंसाएंगे। आप पाव काटिस ना किंतु। तो दोस्तों इंजन हम लोग का फिट हो चुका है, ठीक है ना, मतलब चीज़ में फंस चुका है। अभी हम लोग वो 17 नंबर बोल्ट सब फंसाएंगे और नीचे में 12 नंबर, ठीक है ना। फिर ये सब टाइट करके इंजन ऑयल डालेंगे इसमें, कैस्ट्रोल का। जिनका गाड़ी है शुरू से कैस्ट्रोल डाल रहा है, तो कैस्ट्रोल का इंजन ऑयल डाल के सिर्फ स्टार्टर का हम लोग देंगे ऊपर वाला टाइफिट में इंजन ऑयल आता कि नहीं, मतलब मोबाइल जैसा आएगा फटाफट से हम लोग तुरंत लगा देंगे, कहीं टाइफिट भी सही से मिला दिए, ठीक है ना। अभी 1500-1000 मान चलिए, 1500 नहीं चलेंगे, 1000-1200 में जब इंजन ऑयल चेंज करेंगे। अभी नया डालने में तो 1000 से 1200 में चेंज कर देंगे, ठीक है ना। तब फिर टाइफिट मिलाएंगे। और सावन तो इसका क्या बोलेंगे दोस्त, जैसे स्टार्ट करेंगे ना, सू करेगा, एकदम टर्न्स होगा। केरंग का दोनों बेरिंग ओरिजिनल, टाइमिंग चेन ओरिजिनल, भाल पिस्टन हर चीज़ ओरिजिनल डाल दें। और क्लास प्लेट जो है दोस्तों 6 महीना पहले हम लोग लगाए थे पूरा किट, ठीक है ना, वही है ही है। तो ठुको मत, सेंटर करो तब। तो दोस्तों तुरंत हम लोग इंजन ऑयल डाल के करेंगे इसको स्टार्ट। तो दोस्तों देखिए हम लोग का इंजन का जितना बोल्ट है ना 17 नंबर हर चीज़ फिटिंग, वायरिंग भी फिट हो गया। अभी सब कार्बोरेटर अभी तक तैयार नहीं किया, अभी हम लोग रेसिबन से यहाँ से फिट कर देंगे। इंजन ऑयल नहीं डाले, आगे वाला जीबी स्पोकेट मतलब चेन का फंक्शन लग गया। चलो चेन कवर लगाओ तुम। तो अभी मेरा 2 बंदा लग गया, हम भी लग जाएंगे, ठीक है ना।
बिल्कुल टर्न से गाड़ी हम लोग तैयार कर देंगे अभी, ठीक है ना। 1-2 मिनट के अंदर स्टार्ट कर देंगे इसको। तो दोस्त चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अभी तक हम लोग ये सब साफ सुथरा नहीं किया, सेल भी फिटिंग नहीं किया, ज़्यादा टाइम नहीं लगाएंगे। तो दोस्तों इधर कंप्लीट। अभी हम लोग ऐसे स्टार्ट नहीं करेंगे, रात भी काफ़ी हो गया दोस्त। तो देखिए 9:30 हो गया, 9:30 पार 9:40 हो गया। ऐसी टाइम रात में यहाँ पे फैमिली भी रहता है, दिक्कत होगा, आवाज़ बहुत करेगा दोस्त। तो हम लोग डालते कैस्ट्रॉल एक्टिव, ठीक है ना। डालो थोड़ा उठा के डालो, देखने दो कलर कैसा है। तो हम लोग डालते हैं कैस्ट्रॉल का एक्टिव, ठीक है ना। उन्होंने पहले से कैस्ट्रॉल डालता है, इसलिए कैस्ट्रॉल ही डालते हैं हम लोग। तो दोस्तों चैनल पे अगर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो मिस नहीं कीजिएगा। क्या इसमें छोटा छोटा वीडियो बनाए, ठीक है ना। अगर फुल वीडियो देखना है दोस्त, वीडियो मिस नहीं कीजिएगा। हम एक जगह में करके बनाएंगे, करीब 15 से 20 मिनट का होगा आसपास। तो कल वीडियो आ जाएगा, ठीक है ना। कल 9 बजे, 10 बजे, 12 बजे, मतलब मेरा वीडियो अनलिमिटेड किसी भी टाइम आ सकता है। चलो फटाफट से टाइट कर दो। इंजन ऑयल का काम कंप्लीट। अभी स्टार्ट करेंगे तो हो जाएगा, मगर हम लोग स्टार्ट नहीं करेंगे, दिक्कत होगा, ठीक है ना। तो साइलेंसर लगा के मेरा आदमी का हाथ में देखो साइलेंसर का गैसकेट लगवाए। तो फटाफट से हम लोग साइलेंसर फंसा लेते हैं, फिर स्टार्ट करते हैं, ठीक है ना। टैंक भी फंसा देंगे एक बार में, कोई दिक्कत नहीं। सिर्फ चेक करेंगे इंजन ऑयल ट्रैफिक में उठता कि नहीं है। तो फटाफट से हम लोग करते हैं इसको, साइलेंसर फिटिंग करके स्टार्ट करते हैं इसको। तो दोस्तों इसका काम कंप्लीट। देखिए हम लोग अभी तुरंत कार्बोरेटर में जो पेट्रोल था वही तेल से स्टार्ट करेंगे। हम लोग का सामान भी अभी तक नहीं उठाए, तो हम करेंगे स्टार्ट। मेरा हाथ में पकड़ो, छूटो थोड़ा, कैमरा पकड़ो। तो मेरा आदमी का हाथ पे जा रहा है कैमरा अभी, चलो पकड़ो ना किया क्लियर। तो दोस्तों देखिए अभी रेंज सा भाई है टोटल हम लोग। ओ भाई किक तुम लगाए ना, किक उल्टा हो गया, थोड़ा सा एक घाट ऐसे होगा। तो थोड़ा रुक जाओ। तो किक थोड़ा मेरे बंधन अल्टर लगा दिया, किक एक घाट पीछे का तरफ आएगा, ठीक है ना। पीछे वाला चक्कर का तरफ ऐसा आएगा। बाकी तुरंत सही कर दीजिए। इसमें कैस्ट्रॉल का इंजन ऑयल डाल दे। तो हम क्या करेंगे, तुरंत करते इसको स्टार्ट। क्या भी होगा, हेडलाइट बल्ब का प्रॉब्लम था। वो जिनका गाड़ी उन्होंने आया था करीब 7 बजे का, तो बोले हेडलाइट बल्ब भी चेंज था। तो बजाज पल्सर का लगा दिया, ठीक है भाई। हो गया। तो दोस्तों स्टार्ट हो गया। थोड़ा देखो थोड़ा सा धुआं मारा का, पिस्टन में नया मॉडल दिया, इधर आओ और लाइट ला, थोड़ा इंजन और ऊपर। तो दोस्तों देखिए इसका साउंड देखिए, तो दोस्तों देखिए इसका साउंड सुसु कर रहा है ना। तो दोस्तों बिल्कुल सही है। अभी इधर देखिए इंजन ऑयल दिखाई देता ना, तो दोस्तों दिखाई दे। तो दोस्तों इंजन ऑयल बिल्कुल सही है, आ गया, ठीक है, दिखाई देता ना। तो दोस्तों फटाफट हम लोग उसको बंद के थर्ड कवर को रेसी बंद से लगा लेते। हाँ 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 की। तो दोस्तों हम लोग टैंक भी फंसा दिए, ठीक है ना। ये सब कपड़ा से पूछ दिया अच्छा से। पेट्रोल पंप लगा रहा है और एक मोटर में तो पानी उठता है, दूसरा में नहीं उठता। मेरा आदमी लग गया, दोनों मोटर से वॉश करेंगे। हार्डली से हार्डली 5 मिनट लगेगा गाड़ी धोने में, ठीक है ना। पेट्रोल पंप लग गया ना। हाँ तो दोस्तों पेट्रोल पंप भी लगा, गाड़ी भी स्टार्ट हो गया। देखिए इसका साउंड सुनिए, एकदम हम पहले भी बोले थे सू करेगा, देखिए बिल्कुल सही है। टाइम भी देखिए 10 बज चुका है, 10। कहीं थोड़ा बहुत काम आता है रनिंग का, वो भी करना पड़ेगा। तो फर्स्ट हम लोग पेन लगाते और करते इसको वॉश। तो गाड़ी हो गया कंप्लीट फिटिंग। अभी हम लोग करेंगे वॉश। ये बोला मोटर में थोड़ा प्रॉब्लम है, पानी उठ गया। अभी दोनों मोटर स्टार्ट करेंगे, ठीक है ना। एक तो स्टार्ट है, अभी ये बोला अभी चालू है, दोनों से वॉश करेंगे। तो इधर कंप्लीट स्टार रख दे, ताकि जो भी लगेगा धुलाई करने में 10-15 मिनट, 20-25 मिनट ऐसे स्टार रहेगा। इसे हम लोग धुलाई करेंगे, ताकि पिस्टन भी फ्री हो जाएगा। कहीं नया पिस्टन है, ज़्यादा पिकअप नहीं है। जैसे 20 मिनट हो गया फ्री दोस्त, तब चलाएंगे साइड से, तो कोई दिक्कत नहीं है। ओरिजिनल चीज़ लगा हुआ है ना। और इसका साउंड भी देखिए बिल्कुल टर्न से शू कर रहा है दोस्त। तो फर्स्ट हम लोग लगाते हैं वॉश में। तो दोस्तों अभी हम करेंगे इसको तेल टैप करके फिर इसको करेंगे वॉश, ठीक है ना। देखते भाई इंजन तो पूरा फिट हो गया, लगाते वॉश हो गया।
तो दोस्तों हम करीब 400-800 मीटर 1 किलोमीटर के आसपास हम तेज रखिए, बिल्कुल टच है, गाड़ी में कोई प्रॉब्लम नहीं। तो फ्रेंड्स हम लोग करते हैं इसको वॉशिंग, ठीक है ना, इसका तो दोस्तों दोनों मोटर से चलाएंगे। चलो मोटर चलाओ अभी। तो दोस्तों पकड़ो इसको। तो दोस्तों गाड़ी स्टार्ट है अभी। अभी हम लोग क्या करेंगे, दोनों मोटर से गाड़ी को करते वॉश, ज़्यादा टाइम। तो दोस्तों जो हीरो ग्लैमर का इंजन खोलते बिल्कुल कंप्लीट हो गया। अभी रात देखे कितना 10:30 हो चुका है, 10:30। तो वॉश भी हो गया। इधर मेरा एक गाड़ी है टोटल कंप्लीट, मेरा आदमी भी निकल गया अभी तुरंत, और इधर गाड़ी कंप्लीट। देखिए हाईवे में एम्बुलेंस जा रहा है। तो दोस्त ये हो गया, गाड़ी वॉश कर दे बिल्कुल टांस। एक बार स्टार्ट करते हैं, साइड स्टार्ट में वॉशिंग हो गया और भाई स्टार्ट हो गया। तो दोस्तों चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। 10:30 हो चुका है दोस्त, 10:30। तो गाड़ी तैयार करते इसको बंद हो गया। अभी हम दुकान बंद करके निकल देंगे, ठीक है ना। इसका काम बिल्कुल कंप्लीट। तो दोस्त कल फिर आना पड़ेगा। कल एक सिविजर गाड़ी आने वाला, आज ही आया था, उन्होंने बोला बना दो, रात होगा तो कोई दिक्कत नहीं। मगर देखो तो वो गाड़ी धरने से कैसा होता, नहीं होता। अगर फिर भी वीडियो नहीं बनाते दोस्त तो जल्दी हो जाता है, 1 घंटा पहले हो जाता है। वीडियो का चक्कर में टाइम ज़्यादा लग जाता है हम लोग का, ठीक है ना। और वीडियो नहीं बनाने से नहीं होता है। तो हम हेलमेट लगा दिए, अभी तुरंत हम मेरा चाबी मेरे दुकान में, अभी तुरंत बंद करके निकल जाएंगे गाड़ी लेके, ठीक है ना। तो दोस्तों वीडियो ज़्यादा बड़ा नहीं बनेंगे। चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। पर डे का 1-2 वीडियो आएगा इस चैनल में, ठीक है ना। कभी बाय द वे अगर मिस्टेक हो गया तो नहीं पाए, कोई प्रॉब्लम में फंस गया तो नहीं आएगा। मेरा टूल भी कंप्लीट तैयार हो गया, इधर साफ सुथरा हो गया, ठीक है ना। अभी हम निकल जाएंगे। बाहर में गाड़ी है, एक झप बंद है, अभी दोनों झप बंद करके हम लॉक करके निकल जाएंगे। तो दोस्तों ये ग्लैमर का वीडियो अगर आप लोग को थोड़ा सा भी अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा दोस्तों, जरूर शेयर कीजिएगा। कितना खर्चा हर चीज़ बता दीजिए। तो दोस्त जो सामान लगा हम तो बता दें, ठीक है ना। एक हेडलाइट बाल्ब भी लगा तो उनसे हम लेंगे 5300 रुपये, 5300 रुपये। गाड़ी हो गया टांस। अभी सिर्फ अगर टाइम अगर मोबाइल चेंज करेगा दोस्त, जैसा अभी डाल दे कैस्ट्रोल इलेक्ट्रिक तो 1000-1200 रुपये बदल देंगे। फिर उसका बाद से 2200 ऐसे चलते रहेगा। अगर मोबाइल नहीं चलाएगा दोस्त, कैसा 5000 चला लिया, चेंज नहीं करेगा, मतलब भाई चल रहा है तो चलने दो, चेंज नहीं करेंगे, ऐसे चलने दो तो भाई केरंग मार हो जाएगा, काइनेटिक प्रेशर सीज हो जाएगा। 2025 में चेंज करो भाई, 3 साल के लिए तो हो गया आपका इंजन सील पैक। और पिस्टन का बारे में हम नहीं बता पाएंगे। पिस्टन अगर मोबाइल कम हो गया, रात चलेगा तो सीज हो जाएगा। पिस्टन का बारे में नहीं बता पाएंगे। 20,000, 30,000, 40,000 वैसा चलता है। बोरिंग भी सेम है, पिस्टन भी ओरिजिनल है। तो मेरा ख्याल से तो 30 से 40,000 किलोमीटर चलना है, चाहे 2 साल में चला या 5 साल में चला या 1 साल में चला। तो दोस्त वीडियो नए पूरा बनाएंगे तो हम निकलते हैं घर। ये गाड़ी कंप्लीट 5,300 रुपये, 500 रुपया लेंगे। तो दोस्त हम 500 रुपया लेंगे, कम नहीं ले पाएंगे। कई सब जेन्युइन काम किए, वीडियो भी बना के दिखा दे तो उसमें कम नहीं ले पाएंगे। बहुत आदमी होता ना 5-6 हज़ार बिल हो गया, 500,000 कम देता भाई, यहाँ पे जेन्युइन काम हो गया, 1 रुपया कम नहीं होगा। तो दोस्त फटाफट हम निकलते हैं। हाँ आगे में एक ट्रक भी आ गया, रुका देगा भाई, हम गाड़ी कैसे निकाल लेंगे, साइड में जगह है। तो फटाफट से हम बंद करके निकालते हैं। तो दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।